हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज आपके लिए एक फ्रोजन शोल्डर से रिलेटेड एक टिप्स लेके आए हैं। जिन लोगों जैसे कि फ्रोजन शोल्डर होता उनमें क्या होता है कि वो सोचते हैं कि हमारा शोल्डर तो जाम हो रहा है, हम इसकी मूवमेंट करने लग जाते हैं। वो ऐसे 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 हाथ घुमाना स्टार्ट कर जाते हैं, समझो। इससे क्या होगा कि ये एक्टिव मूवमेंट होती है। इससे क्या कि अगर मसल्स फटी हुई है, सूजन है, सूजन की वजह से क्या कि शोल्डर के आगे मूवमेंट नहीं हो रहा। आप इसको और घुमा के क्या कि वो जो टीयर है और बढ़ा रहे हो और सूजन क्रिएट कर रहे हो, और ज़्यादा पेन और ज़्यादा फ्रोजन शोल्डर के चांस बढ़ जाते हैं। तो आपने ऐसी एक्सरसाइज ये नहीं करनी है, ठीक है ना। इन चीज़ों का, छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखो, ये चीज़ें नहीं करनी होती।